कोई बात नहीं, 2-3 बार लैट्रिन बिल्कुल नॉर्मल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूध पिलाने के बाद यहाँ पे रखना है इसको। दूध पिलाने के बाद इसको यहाँ पे रखना, ठीक है। फिर हल्की हाथ से इसको ऐसे थपकी देना, 10-15 मिनट ऐसे करना, फिर कभी बच्चा पलटी नहीं मारेगा। और दूध कब कब पिला रहे हो? दूध रोता है तभी खिलाते हैं। कितने टाइम में? 1 घंटे में, 1.5 घंटे में, 2 घंटे में? वही 1-1.5 घंटे में। कितने मन का? जन्म के टाइम वाली सारी दवाइयाँ ले लो, वो बच्चे के लिए ज़रूरी है। और दूध पिलाओ हर 2 घंटे में। पहले एक ब्रश से दूध पिलाना। डब्बे वाला दूध पी रहा है? खुद का? खुद का भी खुद पीता का? है। खुद का दूध ही पिलाना। पहले एक ब्रश से पिलाना, फिर दूसरे से पिलाना। जब तक लगे ना कि खाली हो गया तब तक नहीं लगाना दूसरे पे। इसके भी है, जब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाएगा ना तब इसको काटना पड़ेगा। इसको बोलते हैं आप, मेरे नहीं तो बच्चा तुतला के बोलेगा, ठीक है। तुतला बोलते हैं इसे, हमारी लैंग्वेज में इसे क्या बोलते हैं? टंग टाई। लो